बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। FCG स्कूल के नाम से चैनल बनाया गया है, इसको सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको पहले मिल सके। टुडे अवर टॉपिक इज़ टाइप्स ऑफ बर्ड्स, परिंदों की इकसाम। दुनिया भर में मुख्तलिफ इकसाम की मुर्गियाँ पाई जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग देसी और फार्मी मुर्गी के बारे में जानते हैं। आज हम आयामस्मानी के बारे में बात करेंगे। Indonesia and Thailand have one of the rarest breeds of black chickens, in the local language called आयामस्मानी। इंडोनेशिया और थाईलैंड में काली मुर्गियों की एक नायाब तरीन नस्ल पाई जाती है, जिसे वहाँ की मकामी ज़बान में आयामस्मानी कहा जाता है। आयाम मीन्स चिकन एंड स्मानी मीन्स ब्लैक। आयाम मुर्गी को कहते हैं और स्मानी का मतलब काला स्याह होता है। The flesh of these amazing hens is also black. Their eggs are also black, and the yolk inside the eggs is not yellow but black. The price of one egg is rupees 1500 to 2000 in हैरत अंगेज। मुर्गियों का गोश्त भी काला होता है, इनके अंडे भी काले स्याह और अंडों के अंदर मौजूद जर्द नहीं बल्कि काली होती है। आयामस्मानी के एक अंडे की कीमत 1500 से 2000 रुपये है। The chicken is found in other countries of the world besides Indonesia and Thailand. In Pakistan, this chicken is found in very small quantities in Lahore, Karachi and a few other cities. The price of this chicken was between 300 to 500 US dollars. In Pakistan, this chicken is available for rupees 50,000 to 80,000. ये मुर्गी इंडोनेशिया और थाईलैंड के अलावा दुनिया के दीगर ममालिक में भी पाई जाती है। पाकिस्तान में ये मुर्गी लाहौर, कराची और दीगर चंद शहरों में बहुत कम मिकदार में पाई जाती है। इस मुर्गी की कीमत 300 ता 500 अमेरिकी डॉलर्स के दरमियान होती है। पाकिस्तान में 50,000 से 80,000 रुपये तक मिलती है। It is said that a person who drinks the soup of this black chicken never gets sick. His hair never turns white. Weakness do not pass him. He remains always energetic, happy and dynamic. This chicken has the status of an elixir for a lazy and sluggish person. कहते हैं कि इस काली मुर्गी की यखनी पी लेने वाला इंसान कभी बीमार नहीं पड़ता, इसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होते, कमज़ोरी और नकाह इसके करीब से नहीं गुजरती, हमेशा तवाना, खुशो-खुर्रम और मुतहरिक रहता है। ये मुर्गी सुस्त और काहिल इंसान के लिए अक्सीर का दर्जा रखती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए FC स्कूल सरगोदा के नाम से मौजूद YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अपलोड होने वाली हर वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। शुक्रिया।